सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए और सबसे पहले पाइए लेटेस्ट न्यूज़ हमारे चैनल पे। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पारे गुरु में। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि वन प्लस 5T जो मोबाइल लॉन्च होना था 16 नवंबर को, उसकी जो स्पेसिफिकेशन थी, उसका जो अनबॉक्सिंग था, वो सभी लॉन्च इवेंट से पहले ही लीक हो चुका है। और उसके बारे में सारी जानकारियां, तमाम जानकारियां आप इंटरनेट पे प्राप्त कर सकते हैं। इसमें इसकी लॉन्चिंग 16 नवंबर को थी और उस टाइम पे इसकी लॉन्चिंग होनी थी। लॉन्चिंग इवेंट में सारी जानकारियां मिलनी थी, लेकिन लॉन्चिंग इवेंट से पहले ही आज ही उसकी सभी जानकारियां लीक्स हो गई हैं। कैसे वो फोन दिखता है, कैसा क्या कुछ है उसके अंदर, कितनी जीबी रैम वगैरह है उसमें, 6 इंची स्क्रीन आएगी, 8 GB रैम के अंदर है। हम टोटल स्पेसिफिकेशन आपको दिखाएंगे जिस साइट के ऊपर ये लीक हो चुकी हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पे। सबसे पहले तो इसका जैसे बॉक्स दिख रहा है आपको, रेड कलर के बॉक्स में आएगा ये। इसके अंदर एडेप्टर मिलेगा आपको, चार्जर मिलेगा। ऐसे ये रेड कलर के बॉक्स में ये आ रहा है, बड़े ही लाइट लुक में है और ये 5 प्लस की तरह ही है। और जैसे आप देख रहे हैं कि ड्यूल इसके अंदर कैमरा है बैक साइड में, और यहाँ पे इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। बैक साइड की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, जैसा कि दूसरी साइड में आपको जैसे नज़र आ रहा है। और ये इसकी फ्रंट साइड है। फ्रंट साइड में इसकी क्लियरिटी जो है फोटोज की वो काफ़ी ज़्यादा क्लियर है। इसके अंदर 6 इंची स्क्रीन मिल रही है आपको, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा ब्राइट कलर में ये आ रहा है, ब्लैक कलर में। इससे इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो लीक हुआ है। ये जैसे इन्होंने सैमसंग की और वन प्लस जो पहले आया था उसका और वन प्लस 5T तीनों कंपेरिजन है। ये यहाँ पे इसका चार्जर दिखा रखा है, जैसे आपको इस टाइप से ये इसके अंदर चार्जर निकलता है। और दूसरा इसके अंदर क्या है, इसका ये जो बॉक्स है वन प्लस 5T लिखा मिलेगा आपको, और बिल्कुल सेम टू सेम वन प्लस की तरह ही इसका बॉक्स है। वन प्लस 5T इसके बॉक्स के ऊपर ये आपको स्टिकर चिपा हुआ मिलेगा, जैसे 5T, जैसे टी इन्होंने ट्रेडमार्क की तरह दिखा रखा है, इस टाइप से इसका ये बॉक्स आएगा। उसके बाद इसके आते हैं स्पेसिफिकेशन। जैसे आप देख रहे हैं कि इसके अंदर एंड्रो एल्यूमिनियम जो है, ठीक है, मटेरियल यूज किया गया है। 6 GB और 8 GB के वेरिएंट में ये आ रहा है। ये बॉटम फेसिंग स्पीकर है इसके अंदर ऑडियो के लिए, और ब्लूटूथ है 5.0, स्पोर्ट्स APX एंड XD, और जीएसएम भी इसके सारे बैंड सपोर्ट करता है। और इसके अंदर आपकी जो बैटरी रहेगी वो 3300 mAh की रहेगी। बैटरी इन्होंने इस बार भी नहीं बढ़ाई है। बैटरी जो पहले थी जैसे वन प्लस 5 के अंदर, वही सेम टू सेम बैटरी इसके अंदर रखी गई है। कनेक्टिविटी इसके अंदर सारी तरह की दी गई हैं, जैसे अल्टी ये वो कनेक्टिविटी में सपोर्ट करता है सारी चीज़ें। इस टाइप से इसकी ये जो फीचर्स हैं ये वन प्लस 5 की तरह ही है। मोस्टली कुछ चेंजेस इसके अंदर किए गए हैं, एक्सपेक्ट रेशो वगैरह इसका बदला गया है, काफ़ी चीज़ इसके अंदर चेंजेस की गई हैं। 6 इंची स्क्रीन के अंदर ये आएगा, और इसके अंदर 6 GB और 8 GB के दो वेरिएंट के अंदर ये उपलब्ध होगा। इस टाइप से इसकी सारी स्पेसिफिकेशन थी। जैसे इसमें रियर कैमरा है, इसका रियर कैमरा रहेगा आपका 16 मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा रहेगा 20 मेगापिक्सल का। जो इसका फ्रंट फेसिंग कैमरा है ये इसकी मेन क्वालिटी है। तो जिसको आपको फ्रंट फेसिंग के लिए लेना है, सेल्फी के लिए सबसे एक्सपर्ट रहेगा ये। इसके अंदर 720 रेजोल्यूशन एट ये है, मतलब 30 fps की स्पीड रहेगी। इसके अंदर वीडियो कैप्चर की ज़बरदस्त क्वालिटी इसके अंदर मिल रही है। इसका जो प्रो मोड है वो बहुत ही ज़बरदस्त नज़र आ रहा है इसे। और इसके अंदर क्यूक कैप्चर है, फ्रंट कैमरा है, वीडियो है। इसके अंदर ड्यूल जो कैमरा दिया गया है उसकी वजह से इसके अंदर जो क्लियरिटी है फ़ोटोज़ की वो काफ़ी डिस्प्ले काफ़ी अच्छी आएगी, और सनलाइट में डिस्प्ले में भी आपको काफ़ी क्लियरिटी नज़र आएंगी। और इसमें डिस्प्ले इसका मेनली जो कैमरा दिया गया है, डुअल कैमरा दिया गया है, उसकी वजह से ब्राइटनेस जो भी है इसकी बहुत अच्छी रहेंगी। जो क्लियरिटी आएगी फ़ोटोज़ की वो काफ़ी अच्छी आएंगी, डिस्प्ले काफ़ी अच्छा आएगा। सनलाइट में यदि आप फ़ोटोज़ लेंगे तो वो भी काफ़ी स्मूथ एंड अच्छी नज़र आएंगी। तो वन प्लस की खासियत जो फीचर नज़र आ रही हैं ये है कि इसकी जो फ़ोटो की क्वालिटी आएगी वो बहुत ही ज़बरदस्त आएगी। बाकी इसके अंदर जो चेंज किया गया है वो कि बैटरी इसकी चेंज नहीं की है, क्लियर जूम आएगा। इसमें पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी हो सकता है, जैसे ये क्लियर दिख रहा है, क्लियर जूम आएगा आपका, कितना भी आप इसमें जूमिंग कर सकते हैं। डुअल कैमरे की वजह से इन्हांस लो क्वालिटी से लो लाइट फोटोज़, बहुत ही कम लाइट के अंदर भी आप फोटो खींचें तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की इसके अंदर फोटोज आएंगी। तो इस टाइप से ये सारे इसकी स्पेसिफिकेशन जैसे दिखा रखी थी इन्होंने। ये स्लेक्स लाइक की साइट है स्लेक्स लीक्स नाम से, और ये इंडिया में लॉन्चिंग हो रहा है 16 नवंबर को ये फ़ोन। और ये जिन जिन कंट्रीज में हो रहा है वो भी इन्होंने दिखा रखा है। और इस फ़ोन की जो प्राइस है इंडिया के अंदर रहने की उम्मीद है 39,000, मतलब 40,000 के लगभग इसकी प्राइस रहने की उम्मीद है। 37,000 थी जैसे वन प्लस 5 की। इसकी लॉन्चिंग डेट जैसे हम दिखा रहे हैं 16 नवंबर दिखा रहा है।
बाकी साइड्स पे भी आप देखेंगे तो इसके बॉक्स के बारे में इन्होंने थोड़ा बहुत दिखा रखा है, लेकिन ये जो बॉक्स दिखा रखा है वो OnePlus 5 का है। तो लेकिन OnePlus 5T के अंदर थोड़ा सा चेंजेस है, जैसे 6 इंच स्क्रीन है, 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, 6 GB और 8 GB दो वेरिएंट के अंदर ही आ रहा है। 3500 mAh की बैटरी जिसे दिखा रखी थी, लेकिन अब ये क्लियरली है कि 3300 mAh की ही बैटरी इसके अंदर आएगी। जैसा कि आप सभी ने देखा, स्लैश लिंक की साइट पे ये सारे स्पेसिफिकेशन इसके इसके सारे लिंक्स हो चुके हैं। अपने OnePlus 5T के सारे स्पेसिफिकेशन इन्होंने मेंशन कर रखे हैं, जैसा कि जिस साइट पे जैसे देखा था वैसा ही हमने आपको मेंशन करके बताया है। और फुल डिटेल्स हमने आपको इसकी दी है। 6 GB और 8 GB के वेरिएंट में आएगा, और इसकी जो इंडिया में लॉन्चिंग है वो 16 नवंबर को है। इसमें इंडिया की प्राइस जो रहने की उम्मीद है वो है 14,000, मतलब 40,000 रुपए तक इसकी प्राइस रहने की उम्मीद है। और हमें आशा है कि आपको ये दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।